एक जंगल में जोर की बारिश होने लगी थी। देखते देखते ही बिजलियां गरजकर वो तूफान बन चुका था। वो देख तोता अपने पति कबूतर से ऐसे कहती है। सुनिए, ये देखकर मुझे तो तूफान की तरह लग रहा है। मेरा मन भी यही कह रहा है कि कुछ बुरा होने वाला है। हम अभी उस पर्वत पे मौजूद जंगल में चले जाते हैं। जैसे ही बारिश रुक जाएगा हम वापस आ जाएंगे। हाँ हाँ, आई है देखो भविष्यवाणी। तुम्हें क्या लगता है मैंने ऐसी बरसात और तूफान नहीं देखा है पहले? ऐसे कई ना आते हैं और जाते हैं। जाओ जाओ, जाके काम करो। मैं जो भी कहूँ आपको मजाक ही लगता है। आप कब सुनते हो मेरी बात? जाओ पहले यहाँ से, जाकर पहले पकोड़े बनाओ। ऐसे तोते की बात को अनसुना कर देता है कबूतर। तभी वहां पहुंचकर कौवा ऐसे कहता है कबूतर से। अरे क्या हुआ जीजू, सारा जंगल बारिश के वजह से ऊपर नीचे हो रहा है और आपके घर में से पकौड़े की सुगंध आ रही है। हाँ हाँ, तुम्हारी बहन यहाँ आकर भविष्यवाणी जो बन गई, मेरे ही भविष्य के बारे में मुझे बता रही थी। इसलिए मैंने सोचा कि खाली रहेगी तो यही बोलेगी, तो काम बोल दिया मैंने। लगता है वही काम कर रही है। अब तुम भी आ गए ना, तो पकौड़े खा कर ही जाओ। अरे हाँ हाँ, जीजू कह रहे हैं तो अभी रुकना ही पड़ेगा ना, खा कर ही जाऊंगा। इतने में गर्मा गर्म पकौड़े लाकर तोता ऐसे कहती है। अरे कौवा भाई, कब आए आप? अभी आया बहन, मैंने सोचा कि तेरे हाथ के पकौड़े खा कर ही जाऊं। अरे रे क्यों नहीं, बिल्कुल खाइए भैया। कौवा पकौड़े खाते हुए। और जीजू बताओ क्या हालचाल? क्या ही होगा, सब ठीक ठाक। वैसे ऐसी बारिश में इतने गर्मा गर्म पकौड़े खाने का मजा ही कुछ और है। कितना स्वादिष्ट है। ऐसे खाते रहता है कबूतर। देखो ना भैया, मैं यहाँ इस बरसात से डर कर कह रही हूँ कि उस पर्वत के जंगल पे चले जाते हैं और ये यहाँ पकौड़े खा रहे हैं। कम से कम आप बोलिए ना। क्यों जीजू, बहन के बात के अनुसार हम भी उस पर्वत के जंगल पर चले जाएं क्या? उसकी बातों को ज्यादा भाव मत दो। हमने ऐसे कितने बरसात देखे हैं, ये तो कुछ भी नहीं है। बात तो सही है जीजू, लेकिन ऐसे कुछ कहने ही वाला था कि वैसे तुमने कुछ देर पहले कहा था कि हम भी उस पर्वत पे चले जाएंगे। मतलब इससे पहले